हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे। दोस्तों मेरा नाम है वसीम और आप देख रहे हो हाई फाई टेक्निकल गुरुजी चैनल। दोस्तों आज हम इस वीडियो में सिखाने वाले हैं आपसे एक मिक्सी के बारे में। और मिक्सी की जो ऊपर की जो कपलिंग होती है, ये जो कपलिंग होती है ना, ये घस गई है इसकी। और इसको हमने कैसे चेंज करना है, दो तरीके हैं इसके। एक बहुत ही ज़्यादा आसान है और एक थोड़ा सा कठिन है। तो आज हम दोनों तरीके इस्तेमाल करने वाले हैं। जो सभी तरीके से निकलेगी वो निकाल के दिखाएंगे और फिर उसके बाद हम इसमें नई डालने वाले हैं। तो चलो देर ना करते हुए हम करते हैं शुरू और देखते हैं इसको आसानी से निकाल पाते हैं या नहीं निकाल पाते हैं, हमें अपने टूल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो चलो करते हैं, चलते हैं काउंटर पर। ये है अपने पास मिक्सी और इसकी जो एक कपलिंग है ना, ये घस गई है इसकी, ठीक है। और हमारे पास नई है, तो इसकी जो ये कपलिंग है ये हमारे पास ये नई है। ये देख सकते हो आप, ये देखो ब्रास कंपनी की है। और ये देखो इसके दांते आप देख सकते हो और इसके दांते देख सकते हो, ये घसे हुए हैं और ये देखो कितने ऊपर उठे हुए हैं, ठीक है। ये नई है, ये पुरानी है। तो अब हमने इसको कैसे निकालना है वो देखना है। इसके अंदर जो है एक पित्तल का नट होता है जो कि कुछ इस तरह के पेंचकस से निकलेगा। ये देख सकते हो कुछ इस तरह का पेंचकस है। तो इसको हम इसके अंदर डाल लेंगे और फिर खोल लेंगे इसको। इसको निकालने के हमारे पास दो तरीके हैं। पहले तो हम इस तरह के दो पेंचकस लेंगे और एक इधर से दे देंगे और एक इधर से, और इसको ऊपर उठाएंगे। निकलती है ठीक है, नहीं निकलती है तो हम पुलर का इस्तेमाल करेंगे। तो देखो हम इसमें जो है पूरा अंगल आ रहे हैं, फिलहाल ये निकल नहीं रही है, मोटर हिल रही है पूरी पूरी, ठीक है दोस्तों। तो इससे तो ये फेल हो गया अपना फार्मूला। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे एक पुलर। हमारे पास पुलर है बैरिंग निकालने वाला। तो ये देखो कुछ थोड़ा सा अंगस्ता लगाएंगे और फिर उसके बाद हम तो देखो ये पुलर लग चुका है इस पर, देख सकते हो दोनों साइड, ठीक है। इधर से भी लग चुका है, इधर से भी लग चुका है। अब हम इसको जो है चाबी से टाइट करेंगे। हमारे पास चाबी है इसकी, ये देखो, ये देखो पुलर से जो है बड़ी आसानी से ये निकल गया है। पुलर टाइट करते जाओगे आप, ये ऊपर उठते चले जाएगा, ठीक है। तो अब इसके अंदर हम नया डालते हैं। ये पुराना हो गया इसका। और ये देखो दोनों में कितना डिफरेंस है। ये कंपनी का है, ब्रास कंपनी का, और ये कुछ हल्का है। देखो इसमें यहाँ तक पूरा ब्रास लगा हुआ, पित्तल लगा हुआ है और इसके अंदर तक था, ठीक है। तो अभी उसके अंदर नहीं लगाते हैं ये और देखते हैं। इसकी सीट कुछ थोड़ी सी टाइट है, तो हमने मिक्सी को जो है थोड़ा चलाना पड़ेगा और उसके बाद इसको टाइट करना पड़ेगा। तो चलो इसकी तार लगाते हैं। इसकी जो अंदर की सेटिंग थी वो अच्छे से हो गई है। अब इसके अंदर इसको डाल देंगे। ये देखो ये डल गया है। अब इसके जो नट है इसको हम अच्छे से टाइट कर देंगे इस पर। देखो अच्छे से फिट हो चुकी है। तो देखा दोस्तों कितनी आसानी से हमने इसको निकाला और कितनी आसानी से हमने इसको डाल दिया है। दोस्तों अगर आप लोगों का कोई डाउट हो तो आप अपना कमेंट डाल सकते हैं, जल्दी से जल्दी आपके कमेंट का जवाब दे दिया जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल का आइकन दबा ले, ताकि कोई भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। तो चलो मिलते हैं फिर किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो जब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।